الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن في الإنسان لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، دختران ملت، ترتیب میں مضمون چل رہا ہے تصفیہ قلب و تحلیہ قلب کا، یعنی قلب کے اندر سے کون سی بری صفات کو نکالنا ہے اور کون سی صفات کو اپنے قلب میں بٹھانے کی فکر، جدوجہد اور محنت کرنی ہے. کچھ صفات وہ ہیں جو ناپسندیدہ ہیں، اس کو نکالا جائے. ان صفات کو اخذ کیا گیا ہے آیات ربانی کی روشنی میں، سیاق و سباق سے ملنے والے اسباق سے. یعنی قرآن شریف میں جہاں اس قلب کا ذکر آیا، اس قلب کے آیت کے پہلے حصے میں یا آیت کے بعد کے حصے میں ان لوگوں کی کچھ صفات ذکر کی گئیں، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ صفت والوں کا دل یا اس قسم کے لوگوں کے دل میں یہ صفات پائی جاتی ہیں، لہٰذا اس صفت سے اپنے کو بچانا تصفیہ ہے، اور اس کی ضد میں اچھی صفت کو اپنے اندرون میں بٹھانا یہ تحلیہ ہے. ممکن ہے کہ نازک باتیں بھی آئیں، لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ بات عام فہم ہو، سب کی سمجھ میں آئے. اس لیے مشائخ حقہ کبار اولیاء کے جو ترجمانی ہیں وہ تو ہم نہیں کر سکتے عام فہم اور سادہ انداز میں بات کو سمجھانے کے لیے، سطح سے نیچے آ جانا پڑتا ہے بہت سی دفعہ. اس معیار کی بات نہ ہو لیکن سمجھ میں آ جائے، مقصد تک پہنچ جائیں، منشا حاصل ہو جائے، تو انشاءاللہ ان بزرگوں کی ان محنتوں کا کچھ حصہ ہمارے حصے میں بھی آ جائے، اس کی ان کی دعاؤں کی برکتیں کچھ ہمارے حصے میں آ جائیں گی. بنیادی طور پر اللہ رب العالمین نے کافرین کی صفات کی بابت خبر دیتے ہوئے خبر یہ دی ہے کہ ان لوگوں کے سامنے اسلام کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ اسلام کو قبول نہیں کرتے. اسی سے صوفیہ کرام کہتے ہیں کہ یہ قلب مردہ ہے، اسی کو کہتے ہیں قلب کافر کی صفات. کافر کے جو قلوب ہیں ان کی جو صفات ہیں، یہ مردگی کی وجہ سے ہوتا ہے. اس کو مثال سے سمجھیں، ایک زمین ہوتی ہے، اس زمین میں آدمی محنت کرتا ہے، ناگر چلاتا ہے، اس کو نرم کرتا ہے، نرم کرنے کے بعد اس میں بیج ڈالتا ہے، بیج ڈالنے کے بعد اس کو پانی سے سینچتا ہے اور اس پر دھوپ کی شعائیں پڑتی ہیں، تو ایک وقت گزرتا ہے زمین کے اندر سے ملکہ نمودار ہو جاتا ہے. بات سمجھ آگئی؟ مثال سمجھ آگئی؟ اب عام سے یہ سوال ہے کہ بھئی یہ بولو کہ اس زمین کے اندر سے یہ جو ملکہ نمودار ہوا وہ کیوں ہوا؟ آپ زمین کے اوپر ایک دانہ ڈال دیجئے، کیا وہاں جھاڑ لگ جائے گا؟ کیوں نہیں لگے گا؟ اس لیے کہ ایک آدمی زمین پر دانوں کو بکھیرتا ہے لیکن پہلے زمین پر محنت نہیں کرتا، تو نتیجے کے اعتبار سے وہ دانہ ضائع ہو جاتا ہے،
बावजूद इसके कि उस पर पानी भी पड़ा, बावजूद इसके कि वह ज़मीन पर है, बावजूद इसके कि उस पर धूल की गर्द जमा हो गई है, बावजूद इसके कि उसको धूप की शुआएँ लगी हैं, लेकिन उसके बावजूद उसमें कोई ज़िंदगी पैदा नहीं होती और उस बेजान बीज में नबात की जान पैदा नहीं। इसी तरह क़ुलूब इंसानी में दो क़ुलूब होते हैं। एक क़ुलूब वो होते हैं जो मेहनत करते हैं तो उस मेहनत के नतीजे में इस कदर नर्म हो जाते हैं कि अब उसमें बीज डाला जाए तो वह समरावर होता है, वो बारावर होता है, वो एक दरख्त की शक्ल अख्तियार कर लेता है। ये कलीम तैयबा का बीज है और ये कलीम तैयबा का बीज और ये दरख्त, ये मैं अपने घर की किसी किताब से नहीं कह रहा, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इसकी वजाहत फरमाई। कलीम तैयब, शजर तैयब से उसको ताबीर किया है। असलुहा साबितुं व फरअुहा फिस्समा तुअती उकुलहा कुल्ल हीनिन बिइज़्नि रब्बिहा वयज़रिबुल्लाहुल अम्थाल लिन्नास लअल्लहुम यतज़क्करून। नसीहत हासिल करने के लिए अल्लाह ताला नसीहत नामा देते हैं, नसीहत हासिल करने के लिए अल्लाह ताला इसको समझाते हैं मिसालें देकर। तो ये मिसाल क़ल्ब मैयत को बता रही है। इंसानी क़ुलूब में क़ुलूब ऐसे हैं कि आयात रब्बानी का वुरूद और नुज़ूल होता है, तो बाज़ क़ुलूब वो होते हैं कि उन आयात की वजह से उनके ईमान में इजाफ़ा हो जाता है, जैसा कि मुनाफिक के क़ल्ब की सिफ़ात ज़िक्र करते हुए इस मज़मून को तफसील से समझा दिया गया है। लेकिन सिर्फ मुनाफिक पर कुरान पेश नहीं होता, कुरान तो काफिर पर भी पेश होता है, तो अब यह सिफत काफिर की भी हो जाएगी जैसे मुनाफिक की थी। इंसानों में वो इंसान जिसके दिल की ज़मीन नर्म होती है, कलाम हक आयत रब्बानी का उस पर यह असर होता है कि उस पर ईमान की जड़ें उसमें पैवस्त होती हैं और उसकी शाखें आसमान में यानी आमाल सालेहा नेक आमाल उससे सादिर होते हैं, यहाँ तक कि वो अल्लाह ताला के अर्श तक पहुँच जाते हैं। असलुहा साबितुं व फरअुहा फिस्समा, फिर वो समरावर भी होता है, तो उती उकुलहा कुल्ल हीनिन बिइज़्नि रब्बिहा। ये मिसाल है अल्लाह ने दी। ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أثلها ثابت وفرعها في السماء। हफ्फाज किराम मेरे मंशे तक पहुँच जाते हैं इस आयत से। तो ज़मीन कल्ब या कल्ब की जो ज़मीन है इसको नर्म किए बग़ैर ये करेंगे मुश्किल है। यही वजह है कि जिनके क़ुलूब पहले से नर्म थे उनके सामने जब आयात पेश की गई तो उन्होंने कलीमे का इकरार किया और वो बन गए सहाबा की मुक़द्दस जमात। फिर ऐसे बुलंद मकाम को हासिल किया कि अल्लाह ताला ने उनको पूरी कायनात के लिए ईमान में उस्वा और नमूना बना दिया। लेकिन उसके मुकाबले में यही क़ुरान अबू जहल पर भी पेश किया गया, अबू लहब पर भी पेश किया गया, उतबा व शैबा पर भी पेश किया गया, कुफार मक्का पर भी पेश किया गया। क्या उन्होंने इसको कबूल किया? क्या वो इसकी आयात का तर्जुमा नहीं जानते थे? ना वो जानते थे, लेकिन उनके कल्ब की जो ज़मीन है वो नरम नहीं थी, वो सख्त थी। बावजूद ये कि रहमत खुदाबंदी वही की सूरत में उतर रही है, इसको बारिश समझ लीजिए, बावजूद इसके कि हरारत जलालत नबुव्वत मौजूद है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद मसऊद से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हरारत अता फरमा रहे हैं, उसके बावजूद जब दिल की ज़मीन में नरमी ना हो तो फिर आयात रब्बानी उसके कल्ब पर असरअंदाज नहीं हो। तब इस कल्ब को क्या बोलेंगे? मुर्दा कल्ब। ये कल्ब क्या होता है? मुर्दा कल्ब। इस मुर्दा कल्ब को ज़िंदा करने के लिए मुख्तलिफ तदबीरें की जाती हैं, करते हैं, कराते हैं। कल्ब को नरम करने के वास्ते ज़िक्र की कसरत कराई जाती है और कल्ब को नरम करने के वास्ते जनाज़ों में शिरकत की तलखीन की जाती है। क्यों? इसलिए कि जब आदमी जनाज़ों में शिरकत करता है तो एक हकीक़त से आशना होता है, हालांकि वो हकीक़त वो है जो किसी को भी कभी भी महव नहीं होती। मुझे अब ये बोलो, कोई आदमी अपनी ज़िंदगी में कभी मौत को भूलता कि
कभी मा हो होता है ये जुमला, कभी भी नहीं होता, कन्फर्म है 200%, कोई गारंटी नहीं है। लेकिन उसके बावजूद अपनी मौत का तज़किरा आते ही दबक जाता, क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि इसके कल्ब में अभी नरमी पैदा नहीं। इसको नरमी पैदा करने के लिए बार बार उस आलम से गुजारना पड़ता है। मसलन समझाने के लिए मैं दूसरी मिसाल देता हूँ। हमने अपनी बहनों को देखा, जब मर्द शौहर भाई बाप बेटा बाहर से थक हार के घर आते हैं तो पसीने में शराबोर होते हैं, धूप की तपिश और हरारत से जिस्म में गोया एक किस्म की थकान महसूस होती है। घर में दाखिल होते हैं तो बहनें पूछती हैं, अरे भाई आप इतना थक के आए हो, थोड़ा ठंडी हवा में बैठ जाओ, इतनी देर में हम आपके लिए थोड़ा सा मशरूब ले आते हैं। वो जाए और नींबू को काटे और उसके बाद निचड़े तो उसमें से कुछ निकलेगा? उसमें से कुछ निचड़ेगा? निचड़ने से कुछ निकलेगा? बीज निकलता खाली बस। जो नींबू सीधा सीधा काट दिया जाए उसमें से सिर्फ बीज निकलता है, रस दो खतरे एक खतरे निकलता है, शरबत तो उससे नहीं बनता। फिर हम देखते हैं अपनी बहनों को कि उसी नींबू को रगड़ते रहते हैं, अपने हाथ में लिया दबाते रहे या पत्थर पर रखा अपने दूसरे हाथ से दबाते रहे, थोड़ी देर मसला उसको, उसमें नरमी आ गई। अब नरमी आने के बाद जब उसे काटा तो उसमें से मकदार में अच्छी मकदार का रस निकल जाता कि नहीं निकल जाता? इसी तरह जब इंसान एक आध जनाजे में जाता है तो उस पर उसके कल्ब पर वो कैफियत पैदा नहीं होती। जब बार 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 किसी जनाजे जनाजों में शिरकत करने लग जाता है तो इस शिरकत जनाइज की वजह से उसके कल्ब पर अपनी मौत का असर भी पैदा होना शुरू हो जाता। अब खाही ना खाही ये एक्सेप्ट करने लग जाता है, मरना तो है मौल साहब, बस दुआ करो बेटे की शादी हो गए बाद, बेटे की पोतरे की शादी हो गए बाद चले आता हूँ। यहाँ आता है, कब आता है? जब जनाजों को कसरत से देखता है। जनाजों को कसरत से देखने से कल्ब की जो ज़मीन होती है वो नरम होती है। और यही चीज़ तो अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद के वास्ते से सीधा सीधा और साफ लफ्ज़ों में समझा रहे हैं कि लोगों ये जो दुनिया की ज़िंदगी है जिसमें तुम दूसरों के वारिस बने बैठे हो, क्या तुम्हारा ये गुमान है कि ये दुनिया हमेशा तुम्हारे पास रहने वाली है और कभी तुम इसको छोड़ के नहीं आओगे मेरे पास? ऐसा तो नहीं है। हर आदमी को इस दुनिया को छोड़ना है और बारगाह है खुदावंद खुद्दूस में हाजिर होना है। तो ये दुनिया आर्जी है, ख़त्म हो जाने वाली है, इसलिए इसका ख्याल रखो, बार बार जनाजों में शिरकत करो ताकि तुम्हारे दिल की ज़मीन नरम हो। तो ये जो आयात हैं जो अल्लाह बता रहे हैं कि तुम इस दुनिया के लिए नहीं भेजे गए, तुम किसी और दुनिया के लिए भेजे गए, उस दुनिया के लिए जब तुम तैयारी करने लगते हो तो सबसे पहला उसूल ये है कि तुम अपने आप को नबी की आवाज़ के साथ लब्बैक कहकर हाजिर हो जाओ। नबी जब तुम्हें दीन की तरफ बुलाएं तो हमें आ जाना चाहिए। या अय्युहल लदीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर रसूल इज़ा दआकुम। ऐ ईमान वालों, अल्लाह और उसके रसूल की जानिब से जब सदा लगे तो उस दावत पर लब्बैक कहो। क्यों? इसके नतीजे में ये होता है कि तुम्हारी ये जो मरने के बाद वाली ज़िंदगी है उस ज़िंदगी में तुम्हारा ये कबूल ईमान का करना तुम्हारे लिए मददगार होगा। अगर तुम ईमान के साथ आओगे तो नजात पाओगे और ईमान के बग़ैर आओगे तो कुफ्र की हालत में मरोगे, और ये कुफ्र की हालत में मरना तुम्हें अज़ाब जहन्नम का शिकार कर दे। अब इस दुनिया की ज़िंदगी में अगर थोड़ा बहुत जनाजों में शिरकत करने के बाद आयात रब्बानी के ज़रिए से ये बात मुनकशिफ हो गई, ये हकीकत आशकारा हो गई कि मुझे और आपको मरना है, और आदमी इस पर यकीन करने लग जाए, तब क्या करता है वो? जब दावत दी गई तो अल्लाह के रसूल की दावत को कबूल कर लेता है, यानी दीन इस्लाम को एक्सेप्ट करता है। ये काफिर ही करेगा ना, अगरचे के मुखातब ईमान वालों को बनाया गया है ये कमाल ईमान को पैदा करने के लिए, लेकिन कैफियत कल्ब काफिर से निकलने के लिए, सिफात काफिर से कल्ब को निकालने के लिए। इदा दआकुम लिमा युहयीकुम, जब नबी अलैहिस्सलाम सदा लगाएं अब अल्लाह की तरफ अपने रास्ते से तो उस दावत पर लब्बैक कहना। इदा दआकुम लिमा युहयीकुम, इस दावत को जब तुम कबूल करते हो तो अल्लाह ताला तुम्हें एक ज़िंदगी देते हैं। अब तक क्या थी? मौत। अब क्या हो जाएगी? दावत के कबूल करने पर हयात मिलती है।
हयात कैसी, फरमाया कि अच्छी ज़िंदगी तुम्हें दी जाएगी, अच्छी ज़िंदगी तुम्हें दी जाएगी। अरे क्या अमूल साहब, रहने दो लोग आता हूँ, अमेरिका के सदर को देख लो, इसराइल के सदर को देख लो जी, दूसरे ममालिक के सुदूर को देख लो, काफिरों को देख लो, पूरे जेबां पूरे बैंकां उनके भरे हुए। हम लोग ईमान लाए, नबी की दावत पर लब्बैक कहा, लेकिन उसके बावजूद हमारे जेबां खाली के खाली, बैंकों में तो छोड़ो कुछ भी नहीं है, यहाँ तक कि हर महीने को काल आता रहती बैंक से कम मेंटेनेंस का मेंटेन करो तुम्हारा बैलेंस बोल के रहता ना हर बैंक का, मिनिमम मेंटेन करने के लिए कोई बैंक 5,000 रखता है, कोई 10,000 रखता है। अब हम लोगों को काला आते रहते, उन लोगों के जेबा भी भरे हुए, बैंका भी भरे हुए। तो फिर इज़ा दअकुम लिमा युहयीकुम, अच्छी ज़िंदगी का जो दावा है या अच्छी ज़िंदगी का जो वादा है वो कहाँ है? और ये याद रखो कि ये युहयीकुम यानी इस दुनिया की ज़िंदगी में है, उस दुनिया की ज़िंदगी का जिक्र ही नहीं। युहयीकुम इस दुनिया में है ना, उस दुनिया का जिक्र अभी हुआ ही नहीं है। तो बज़ाहिर हमारी नज़र ये देख रही है कि हमारे पास माल नहीं है तो हमारी ज़िंदगी अच्छी नहीं, लेकिन अल्लाह फरमा रहे हैं कि ईमान है तो तुम्हारी ज़िंदगी अच्छी है, और ईमान नहीं है तो तुम्हारी ज़िंदगी अच्छी नहीं। और अल्लाह फरमा रहे हैं कि आमाल है तो तुम्हारी ज़िंदगी अच्छी है, और आमाल नहीं है तो तुम्हारी ज़िंदगी अच्छी नहीं। और अगर तुमने नबी की दावत पर लब्बैक कहा तो अल्लाह ताला तुम्हें ये ज़िंदगी देंगे जिसमें ईमान भी होगा और आमाल सालेह भी होंगे। अब नबी की दावत कौन कौन सी है? नबी ने ईमान की दावत दी, नबी ने आमाल की दावत दी, नबी ने इखलास की दावत दी, नबी ने अमर बिल मारूफ़ की दावत दी, नबी ने नहीं अनिल मुनकर की दावत दी, नबी ने तकवा की दावत दी। जितनी दावतें नबी की हैं उन तमाम दावतों में जहां बंदा लब्बैक कहेगा उसके बाद उस मर्तबे और उस दर्जे के जितने आमाल सालेहा हैं अल्लाह सबकी तौफीक उसको दे देंगे। कोई ये गुमान में न रहे कि मैंने मेहनत की है, मैं ईमान लाया हूँ, मैंने मेहनत की है, ये तो मेरा अल्लाह पर एहसान है, मैं नमाज़ा पढ़ ले रहा हूँ, कोई ये गुमान में न रहे। अगर अल्लाह तौफीक न दे, अगर अल्लाह तौफीक न दे फिर तुम कलिमा भी नहीं पढ़ सकते, अगर अल्लाह तौफीक न दे फिर तुम नमाज के लिए मस्जिद तक नहीं आ सकते, अगर अल्लाह तौफीक न दे फिर तुम तकवे वाली रविश पे चल नहीं सकते। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, नेकी करने की ताकत नहीं है मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से, और बुराई से बचने की कुव्वत नहीं है मगर तौफीक इलाही से। वही बुलंद वाला है, वही अजमतों वाला है। अच्छा भाई, जब नबी की दावत पर हमने उस दावत को कबूल कर लिया, चाहे वो ईमान की हो, चाहे वो आमाल की हो, चाहे वो इखलास की हो, चाहे वो तकवा की हो, चाहे वो अवामिर की हो, चाहे वो नवाही की हो, जब इस दावत को हम कबूल करते हैं अल्लाह फरमा रहे हैं लिमा युहयीकुम, तुम्हारी ज़िंदगी को अच्छी कर देते हैं। कैसे करते हैं? वअलमु, अल्लाह ने वो भी वजाहत कर दी, अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरई व कल्बी, कल्ब जो होता है ना ये बदलता रहता है। कल्ब को कल्ब इसलिए कहते हैं कि इसमें मुनकलिब होने की सिफत और कैफियत पाई जाती है। जब ये पलटता है नफ्स की तरफ तो बदअमली को लेता है, बुरी सिफात को लेता है, ख्वाहिशात नफ्स और हवाए नफ्स को लेता है। और ये जब ऊपर पलटता है, अपने दाएं पलटता है, धड़कन होती नहीं होती इसकी, जो धड़कन है ना जाहिर में फूलना और पिचकना, ये ज़ाहरी दिल की शक्ल है, वैसे ही इसका मुनकलिब होना नीचे और ऊपर ये बातिने दिल की शक्ल और कैफियत है। जब ये नफ्स की तरफ पलटता है तो सिफात नफ्स लेता है, जब ये रूह की तरफ पलटता है तो अवामिर रब को लेता है। अब जब ये अवामिर रब को लेने के लिए अल्लाह की तरफ पड़ा, दावत नबी को कबूल किया, तो उसके नतीजे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अब उसके और उसके दिल के दरमियान ऐसे हायल हो जाते हैं, यानी उसके नफ्स के और दिल के दरमियान ऐसे हायल हो जाते हैं कि ये इनखिलाब अब नफसानी ख्वाहिशात की तरफ जा ही नहीं सकता। ये होती है तौफीक इलाही। वअलमु, और जान लो तुम, अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरई व कल्बी, अल्लाह के इस दरमियान में आ जाने की वजह से ये बरकत हो जाती है कि बंदा मासीयत से बच जाता है, उसका कल्ब सिफात नफ्स से आरास्ता होने से रुक जाता है और सिफात रूह से मुजय्यन होने लग जाता है।
عوام ربانی کو ایکسپٹ کرنے لگ جاتا ہے۔ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، جاننا تو جانا تو سب کو اللہ کے پاس ہی، اب تمہارا فیصلہ کیسا جانا ہے طے کر لو۔ نفس کی خواہشات کے ساتھ اس دل کو اللہ کے پاس لے جانا ہے یا رب کی مرضیات کے ساتھ اس دل کو اللہ کے پاس لے جانا ہے، یہ تمہارے ہاتھ میں۔ اس دنیا کی زندگی میں رہتے ہوئے غیر اللہ اور غیر نبی، غیر اللہ اور غیر نبی کی اطاعت کرو گے تو یہ تمہیں بالآخر دین سے نکال دیں گے۔ اطاعت کرنا تو کس کی کرنا، اللہ کی کرو یا اللہ کے رسول کی؟ اطیع اللہ و اطیع الرسول۔ ہاں مول صاحب لاؤ، رسول ہے تو ان کی اطاعت کر دو، نہیں تو نہیں کر دو۔ بولتے ہیں نا آج کے زمانے میں، بہت بول رہے ہیں لوگ۔ بھائی اللہ تعالیٰ کو معلوم تھا تم یہ سوال کرو گے، اس واسطے اللہ نے فرمایا اولی الامر منکم، اور جو نبی کے نمائندہ ہیں اور جو نبی کے نائب ہیں، جو نبی کے طرز پر تمہیں نبی والی دعوت پر بلائیں تو ان کے نقش قدم پر چلے آنا۔ تو کیا ہوگا، ان کے نقش قدم پر چلنے کے نتیجے میں ہوائے نفس پر چلنے سے بچو گے اور مرضیات رب کو پورا کرو گے۔ جب مرضیات رب کو پورا کرو گے اور ہوائے نفس سے بچو گے تو اس کے نتیجے میں ارتداد کے فتنے میں پڑنے سے بچو گے۔ اس وقت مرتد بن جا رہے ہیں، مرد بھی بن رہے ہیں، عورتیں بھی، بچے بھی بن رہے ہیں اور بچیاں بھی، نوجوان بچے بھی پھسل جا رہے ہیں۔ پتہ نہیں یار کون سا ایسا چہرہ دیکھ لیا، بس ایمان چھوڑو یار، بس یہ مال ہونا۔ ارے بھائی اس کی کوالٹی اچھی نہیں ہے، ذرا جھانک کے دیکھے تو بہت نقائص نکل جاتے، ہر مہینے میں 3 دن سے لے کے 10 دن تک ناپاکی، ہر مہینے کے اندر اگر نہائے نہیں، مہینہ تو دور، ہفتے میں نہائے نہیں تو جسم سے بدبو آ جاتی، سر میں تیل نہ لگائے تو جوئیں نظر آ جاتی ہیں، جی بفا نظر آ جاتا ہے، اور اگر زینت نہ کرے تو چہرہ ایسا ہے کہ صبح کو ڈر کے بھاگ جانا۔ اس معمولی سے چہرے کے لیے اللہ کو چھوڑ دینا، ارتداد کا شکار ہو جانا، یہ کیا دانشمندی اور عقلمندی کہلا سکتا ہے؟ جہاں امت کے نوجوانوں کے لیے یہ تعلیم ہے کہ اللہ کو نہیں چھوڑا جا سکتا، ہر غیر اللہ کو چھوڑا جا سکتا ہے، اللہ کے رسول کو نہیں چھوڑا جا سکتا، اللہ کو نہیں چھوڑا جا سکتا، غیر اللہ کو چھوڑنا پڑے گا۔ اگر تم نے اس کی اطاعت کی جو اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ ہے تو اس کے نتیجے، جو کفر کی روش پر چلنے والا ہے، یہاں کافروں کی اطاعت سے منع کیا گیا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم، پھر وہ تمہیں تمہارے دین سے نکال دیں۔ اور یہ میں جو واقعہ سنا، یہ جو میں آیت کی ترجمانی سنا رہا ہوں نا، آگے مزید اس کی وضاحت دوسری آیات میں بھی ہے، آگے آئے گی جب قصہ آئے گا تو آپ خود اس کو جوڑ لینا، وقت کم کام زیادہ رہا تو ایسے کرنا پڑتا، ادھر سے اتنا ادھر سے اتنا، یہاں کی اینٹ وہاں کا روڑا، بھان متی نے کھمبا جوڑا، محاورہ مشہور ہے۔ اب تھوڑا اس میں سے سنا دیتا ہوں، تھوڑا اس میں سے، تھوڑا اس میں سے، باقی کھمبا آپ لوگوں جوڑ لیو۔ اس آیت کے اگلے حصے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اس کے نتیجے میں جو کیفیت پیدا ہوتی ہے، غور کر لینا، اس کے نتیجے میں جو کیفیت پیدا ہوتی ہے، یعنی آدمی کافروں کی باتوں کو ترجیح دینے لگے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کے مقابلے میں، یہ مختصر جواب ہے، اللہ کی بات کے مقابلے میں، نبی کی بات کے مقابلے میں، دین و شریعت کے مقابلے میں، اگر کسی کافر کا قول پسند آ گیا، فعل پسند آ گیا، عمل پسند آ گیا، حال پسند آ گیا، اب ڈرنے کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ یہی وہ چیزیں ہیں جو تمہیں اللہ اور اس کے رسول اور دین سے دور کر دیں گے۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ تمہیں اللہ کا رسول اپنی طرف بلا رہا ہے، اللہ اپنی طرف بلا رہا ہے، تم اس کی طرف نہ جا کر ایک کافر کی طرف جو جا رہے ہو، تو یہ کافر کا دل کر سکتا ہے، مومن کے دل کی تو یہ شان نہیں۔ صفت سمجھ میں آئی؟ ترجیح دینے کے معاملے میں، اللہ رسول کے مقابلے میں دنیا داروں کو ترجیح دینا اور اہل کفر کو ترجیح دینا، جب یہ مزاج بن جائے
तो अनकरीब ऐसा होगा सनुल्की फी قلوب الذين كفروا الرعب, अल्लाह ताला उनके قلوب पर रौब डाल देंगे। ये ईमान वालों को डराया गया है। असल में इसमें मुखातब काफिर है। काफिर से ये कहा गया है कि तुम्हारी उस अमल की वजह से कि तुमने अल्लाह का शरीक को सहीम ठहराया, इस पर कोई दलील तुम्हारे पास मौजूद नहीं है, तो इसके नतीजे में अल्लाह ताला तुम्हारे अंदरून में शिर्क की वजह से रौब डाल देंगे ईमान वाले का। अब अपना जायज़ा लेना, अपना मुहासबा करना। अल्लाह चाहते हैं उनके शिर्क की वजह से, उनके कुफ्र की वजह से उनके दिलों में ईमान वाले का रौब डालें। मेरी बात को जोड़ना, बड़ा अच्छा अंदाज में जोड़ना, वरना फिर दीवार ही गिर जाएगी। अल्लाह चाहते हैं शिर्क की वजह से, अल्लाह चाहते हैं कुफ्र की वजह से शिर्क करने वाले और कुफ्र करने वाले के दिल में ईमान वाले का रौब डालें, ईमान वाले का रौब डालें। और ये होता था, हमारे नबी अलैहिस्सलाम का हाल था। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को जिन सिफात से आरास्ता किया गया था उनमें एक सिफत ये भी थी, वनुसरतु बिर्रअब, और मैं मदद दिया गया हूँ रौब के ज़रिए से, बिमसीरत शहरिन, यहाँ तक कि एक महीने की मसाफत पर दुश्मन होता था लेकिन नबी अलैहिस्सलाम की तरफ आने से पहले उसका दिल पसीज जाता था। वनुसरतु बिर्रअब बिमसीरत शहरिन, और कमा قال صلى الله عليه وسلم फ़ज़िलत अलल अंबियाए बिसित्तीन वाली रिवायत में नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी फजीलत के जो असबाब बताए उनमें एक सबब यह भी बताया है कि मैं मदद दिया गया हूँ रौब के ज़रिए से। तो अल्लाह ताला तो ईमान वाले को रौब देना चाह रहे हैं। यहाँ मफहूम समझा रहा हूँ मैं आपको, किसके दिल पर रौब डालेंगे ईमान वाले का? मुशरिक के दिल पर। किसके दिल पर ईमान वाले का रौब डालेंगे? काफिर के दिल पर। किसका रौब डालेंगे? ईमान वाले का रौब डालेंगे। लेकिन अजीब बात यह है, हम ही उनसे मरऊब हो गए, हम ही उनसे मरऊब हो गए, उनके तर्ज ज़िंदगी से मरऊब हो गए, उनके खान पान से मरऊब हो गए, उनके तरीक़े ज़िंदगी से, उनके कमाने धमाने से, उनके जमाने से मरऊब हो गए। तो अब इसके बाद हमारा ये उनके अमल को पसंद करना हमारा ईमान वाला बाकी रखेगा हमको? बहुत नाजुक फतवा दे दिया हमें, अल्लाह माफ़ करे। बात बहुत बड़ी हो गई, इतनी बड़ी हो गई कि मुझे डर लग रहा है कि बोलूँ कि ना बोलूँ। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी ने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिबास के अलावा किसी का लिबास दूसरा पसंद की निगाह से भी देख लिया तो अल्लाह उसको दिल से ईमान की नूरानियत को ख़त्म कर देते हैं। उसके बाद काफिर रोड पर कहेगा ठहर तो हट नहीं सकता, बोल तुमने नबी को छोड़ दिया, दावत नबी को छोड़ दिया, तर्ज नबुव्वत को छोड़ दिया, तरीक़े सुन्नत को छोड़ दिया, अब तुम्हारी अल्लाह की निगाह में कोई वक़ात रही नहीं और किसी काफिर के दिल में तुम्हारा कोई रौब दबदबा नहीं रहेगा। यहाँ तक कि एक मुशरिक तुम्हें रोड पर मार देगा तो तुम्हारी जुरत नहीं होगी कि उसका मुकाबला कर सको। अल्लाह हम सबको अपने नबी की बात समझने और उसके मुताबिक अपने को ढालने की तौफीक नसीब फरमाए। मेरे भाई, हमने खेल समझा हुआ है नबी की हयात मुबारक, वो है कि अगर वो मिल जाए, उनका तर्ज ज़िंदगी मिल जाए, उनका तरीक़े बंदगी हमारी ज़िंदगियों में आ जाए, नतीजे के एतबार से अल्लाह फरमा रहे तुम्हारे और नफ्स के दरमियान अल्लाह हायल हो जाएगा, तुम्हें गुनाह करने नहीं देगा। और तुम अगर ये नहीं करोगे और मरऊब हो जाओगे काफिरों के तर्ज ज़िंदगी से और मरऊब हो जाओगे मुशरिकाना निज़ाम से, इसके नतीजे में फिर तुम्हारा रौब दबदबा और तुम्हारी हैबत ख़त्म कर दी जाएगी। हो गया नहीं हो गया या नहीं हो गया, मैं नहीं कहता, आप अपने दिल से पूछो ये हो गया, क्यों हुआ होगा, क्यों हुआ होगा, झांकने की कहीं और ज़रूरत नहीं। कुरान उसवा है हमारे लिए, रहबरी और रहनुमाई के लिए रहनुमा है हमारा। ये कुरान ये कह रहा है ये इसलिए हुआ भाई क्योंकि तुमने नबी की दावत के मुकाबले में, नबी के तरीक़े के मुकाबले में गैरों के तरीक़े को पसंद की निगाह से देख लिया। अल्लाह हमें इसमें से निकाल ले। अब यह सिफत अगर अपने अंदरून में है तो इसमें से निकलना, यही तस्वीर है कल्ब। उसके मुकाबले में पसंद की निगाह क्या हो? प्यारे आका का प्यारा मुख हो, दो जहाँ के सरदार का तर्ज ज़िंदगी हो, फिर उसका उनका उसवा और नमो उनका उसवा हमारे लिए मशाल राह हो, हमारी ज़िंदगी
उनके अमाल से आरास्ता हो, फिर ये हमारे लिए नजात का बाइस और हमारे लिए अहले कुफ्र पर रौब व दबदबे का बाइस हो। एक तीसरी आयत में परवरदिगार आलम ने फरमाया, ऐसा बहुत से हुआ है जितने नबी आए, हर नबी को अल्लाह ताला ने अपनी आयात दी, अपनी किताबें दी, अपने मौजज़ात अता फरमाए, उनको फजीलत अता फरमाई आम लोगों के मुकाबले में, ताकि लोगों को अल्लाह की बंदगी की तरफ, अल्लाह के रुबूबियत की तरफ दावत देते रहें। तो उनमें से बहुतों में से चंद का अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया है कुरान में, बहुतों का जिक्र तो किया भी नहीं है, वरना फिर यह कि हिस्ट्री की बुक होकर रह जाती। अगर अल्लाह ताला आदम से लेकर अब तक के किस्से सुना देते तो ये हिस्ट्री बुक हो जाती ना, ये फिर कुरान नहीं रह जाते। बस चंद एक के किस्से इबरत के लिए सुना दिए, नसीहत के लिए सुना दिए। उसी का तज़किरा करते हुए अल्लाह ने फरमाया, तिलकल कुरान कुस्सु अलैका मिन अंबाइहा वलकद जाअतहुम रुसुलुहुम बिलबय्यिनाति फमा कानू लियुमिनू बिमा कज़्ज़बू मिन क़ब्ल कज़ालिका यत्बअल्लाहु अला क़ुलूबिल काफ़िरीन। यही वो बस्तियां हैं जिनके वाक़ियात हम तुम्हें सुना रहे हैं। हकीकत ये है कि उन सब के पास उनके पैगंबर भेजे गए खुले खुले मौजज़ात के साथ, निशानियों के साथ और इन वाक़ियात के अखबार के साथ। ये ख़बरें हैं पुराने ज़माने में, जिसने ईमान लाया उनका क्या हाल हुआ और उनको अल्लाह ताला ने क्या इनाम से नवाजा, और जिन्होंने कुफ्र की रविश इख्तियार की उनका अंजाम क्या हुआ, और दुनिया में वो किस तबाही से दो चार हुए और आखिरत के एतबार से उन्हें किस अज़ाब में घेरा जाएगा, इसका तज़किरा कुरान मजीद में मौजूद है। नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइहा, ये अखबार हैं जो अल्लाह ताला ने बयान फरमाए। और फिर इन अखबार को सुनाने के लिए हिस्ट्री बयान करने वाला इफरात व तफरीत का शिकार हो जाता है, कभी कमी कर देता है, कभी ज़्यादती करता है, कभी एक तरफ फेवर कर देता है, दूसरी तरफ से सरफ़ नज़र कर देता है उसकी अपनी नाकिस मालूमात की बुनियाद पर। इसीलिए इन अखबार को भेजने वाली ज़ात अल्लामुल गुयूब ज़ात, अलीमुन बिज़ाति सुदूर ज़ात, अलीमुन खबीर ज़ात, लतीफ़ुन बिइबादिही ज़ात, ऐसी ज़ात उससे कोई चीज़ पोशीदा नहीं, और वो जुल्म करने वाला भी नहीं, और ख़बर देने वाला भी नबी को बनाया, और ऐसी ख़बर देने वाला कि उनसे सच्चा कोई नहीं। उनके ज़रिए से एक ख़बर जब पहुंची है इन वाक़ियात की, तो इससे इबरत और नसीहत ले लेना और आगे चलकर अपनी ज़िंदगी को इन मुअज़ज़ात को मान लेना और उन पर ईमान ले आना, ये ज़रूरी है। यहाँ पर एक बात मुझे बतानी है, ये जो अहले कुफ्र की सिफात बयान फरमाई गई हैं, उन्होंने एक काम ये किया कि इन अखबार गैब का इनकार किया, इन अखबार गैब का इनकार, कुफ्र इसी को तो कहते हैं ना, अखबार गैब का इनकार किया, यानी ये वाक़यात क्या है, हाँ होते रहते दुनिया है, आते रहते जाते रहते लोग हैं, ये किस्से कहानियाँ तो उनके साथ हो गए होंगे। तो इनके इस झुटलाने की वजह से, ये सच्ची कहानियाँ नहीं हैं, इनके इस तरह कहने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके दिलों पर मुहर लगा दी है। यहाँ जो नुक्ता मैं देना चाहता हूँ सिफत के एतबार से, बस वो इतना छोटा सा है, वो क्या है, ये वो लोग हैं जो अखबार को सच्ची नहीं जानते, ये वो लोग हैं जो अखबार को सच्ची नहीं जानते। दूसरे बय्यिनात को झुठला देते हैं, बय्यिनात यानी मौजज़ात। आज भी लोग बहुत से हैं, लोग क्या बोलते हैं, हमारी अकल में आया तो मानेंगे, अकल में नहीं आया तो नहीं मानेंगे, हमारी अकल के तराजू में आना, अकल शरीयत के ताबे हो तो ठीक है, और अगर शरीयत को अकल के ताबे लाना चाहोगे तो ये नहीं हो सकता, ये कुफ्र पर ले जाएगा। अहले कुफ्र ने यही किया, उनकी अकल में जो बात नहीं आई तो उन्होंने कबूल नहीं किया। अब हमारे ज़माने में अपना जायज़ा लें, क्या हम में से बाज़ लोग, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से वो हैं जो मौजज़ात को मानते हैं, हम में से बाज़ लोग मौजज़ात का इनकार करते कि नहीं करते? अगर इनकार कर रहा तो क्या बोलता है, ये कहता है कि नहीं साहब किस्से कहानियाँ हैं, मैं नहीं एक्सेप्ट करता, जिसम कैसा जा सकता, रूह के साथ ख्वाब होंगा, तबीलात करता है, एक्सेप्ट नहीं करता। भाई ये जो खुले खुले मौजज़ात हैं, इनका इनकार करने के नतीजे में जानते भी वो होगा क्या,
अल्लाह ताला तुम्हारे इस इनकार की वजह से यत्बअल्लाह मोहर लगा देते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि हम में से वैसा कोई नहीं, सूरत देखते समझ आ जाता है, उस दर्जे का नहीं, लेकिन ज़रा जायज़ा लेने के लिए थोड़ा सुना रहा हूँ कि ज़रा जायज़ा लो। अगर ये कुरान सच्चा है, मरना बरहक है, हिसाब अल्लाह को देना यकीनी है, कोई आदमी इससे बगैर इससे बच नहीं सकता, जन्नत का वादा सच्चा है, जहन्नम की वईदें सच्ची हैं, ये मौजज़ा है, इसमें से किसी एक जुज़ का भी इनकार कुफ्र हो जाता है। नुमिनु बिबादी व नकफुरु बिबाज, क्या तुम बाज़ पर ईमान लाते हो और बाज़ का इनकार कर देते हो? नहीं साहब, हम पूरे मानते हैं। पूरे मानते हैं तो फिर आखिरत का डर क्यों नहीं? पूरे मानते हैं तो अल्लाह के हुजूर खड़े होने के लिए तुम्हारे अंदरून में अमल करते हुए जलालत इलाही की वजह से ताअत रब्बानी पर तुम्हारा नफ्स क्यों नहीं आता? हमारा नफ्स क्यों नहीं आता? ये मैं आपको बोल रहा हूँ तो इसका ये मतलब नहीं है कि साहब मैं कोई बरी उज़िम्मा हूँ, मैं भी इंसान हूँ, आप भी इंसान हैं, इसमें मुखातब मैं भी हूँ, आप भी हैं। मेरे दोस्त, अगर हमारा नफ्स ताअत रब्बानी पर नहीं आता तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा यकीन कमज़ोर है आखिरत के मामले में, और यह सिफत काफिराना है, मुमिनाना नहीं होती। और उनकी एक सिफत अल्लाह ताला ने यह बयान फरमाई, या अलामत उनकी यह बयान फरमाई, वमा वजदना लि अक्सरिहिम मिन अहदिन, उनकी अक्सरियत को पहचानना हो तो वो कौन लोग होते हैं जो क़यामत का यकीन नहीं रखते? तो वो लोग वादा वफा नहीं करते, अहद शिकनी करते हैं, उनका कोई अहद पूरा नहीं किया जाता। तो समझ लो कि आखिरत पर यकीन कामिल में नक्स है। अब अपना जायज़ा लेना और अपना मुहासबा करना है, क्या मैं जो अहद कर रहा हूँ उस अहद को पूरा कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ? मैंने अहद किया है ना, तो मैं उस अहद को पूरा कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ? अगर मैं अहद को पूरा कर रहा हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा कल्ब सिफात मोमिनी से आरास्ता है। लेकिन अगर मैं अहद शिकनी कर रहा हूँ, शायद उस दर्जे का नहीं, लेकिन सिफात में से एक सिफत तो काफिरीन के खुलूब के मेरे पास आ गई। अरे, अहद शिकनी किस चीज़ को कहते हैं? अहद शिकनी किस चीज़ को कहते हैं? अहद शिकनी कहते हैं किसी चीज़ का वादा कर कर मुकर जाने को, किसी चीज़ का वादा करके मुकर जाने को। ला इलाहा इल्लल्लाह, मेरा अहद हो गया अल्लाह से। अल्लाह फरमा रहे हैं औफो बिल अहद, अब वादा वफा कर, ला इलाहा इल्लल्लाह तो पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह के तकाजे को पूरा कर। अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह का तकाजा क्या है? अल्लाह फरमाते हैं मैं तेरा हाकिम हूँ, मेरा हुक्म मान के चल, ये तकाजा है ला इलाहा इल्लल्लाह का। मेरा हुक्म तेरी ज़िंदगी में नहीं है तो तकाजा ला इलाहा इल्लल्लाह को पूरा करने वाला नहीं है। मैंने कहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये एक एग्रीमेंट है, ये एक मुआहदा है, ये एक अहद है कि अल्लाह के रसूल, मैंने आपको ख़ातमुन नबीयीन मान लिया है और आपको अल्लाह का रसूल मान लिया है। मैं आपको अल्लाह का नबी मानते हुए आप पर ईमान ला चुका हूँ। मेरा आपसे वादा है कि मेरा तर्ज ज़िंदगी आपके जैसा होगा, और उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किए हुए इस अहद को भुला दे। अल्लाह तो फरमा रहे हैं जब तुमने नबी से वादा किया है, तकाजा है कि इस वादे को वफा करो, नहीं करोगे। फमन नकथ फइन्नमा यनकुसु अला नफ्सी, जो अहद शिकनी करेगा उसका वबाल उसी की जान पर डाल दूंगा। अब हमारे इस तकाज़े ला इलाहा इल्लल्लाह को छोड़ देने की वजह से, और हमारे इस तकाज़े मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को छोड़ देने की वजह से, ये जितने हालात हैं वो हमारी जान पर, फमन नकथ फइन्नमा यनकुसु अला नफ्सी, यानी अहद शिकनी के वबाल हैं जो आए हुए। अगर अहद शिकनी हम में है तो ये सिफात मोमिनाना नहीं, उससे निकलने की फिक्र करें। وَإِذْ قَضَى رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ذُرِّيَّتِهِمْ مِن ذُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ, यहाँ से आयतें शुरू होकर पाँच छः आयतें हैं। मैं वक्त बचाने के लिए छोड़ रहा हूँ, बाकी हवाला दे देता हूँ, आप जो है ना वहाँ कुरान मजीद में उसको पढ़ लीजिएगा।
अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इस दुनिया में तुम आने से पहले अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से तमाम इंसानों को पैदा फरमाए, तमाम इंसानों को निकाला। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जब अल्लाह ताला ने अपने दस्ते रास्त पुश्त आदम पर फेरा, यानी अपनी खुदरत यमीनी को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त पर डाला, तो उसके नतीजे में तमाम अबनाए सालेह नेक औलादें जमा हो गईं। और दस्त चप जब अल्लाह ताला ने फेरा, अल्लाह ताला के इसमें मुज़िल की तजल्लियात जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त पर पड़ी, तो जितने काफिर होने वाले थे उनकी इस्तेदादों की वजह से, उनकी काबिलियतों की वजह से, वो सब के सब दुनिया में आए, वो सब के सब आलम बरज़ख में वजूद में आ गए। और उनकी शक्ल मुफस्सिरीन ने लिखी है कि छोटी छोटी चींटियों की शक्ल में थे, छोटी छोटी चींटियों की शक्ल में थे। अब इन चींटियों की शक्ल में जब आदम के ईमान वाले बेटे भी और बेईमान रहने वाले होने वाले लोग भी पैदा हो जमा हो गए, तब अल्लाह ताला ने फरमाया था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं, याद रख लेना ये अलस्तु बिरब्बिकुम। मोमिन का नज़रिया कौन पालता है? अल्लाह। इतना हल्लू बोले समझ में आ गया कि कितना गाढ़ा है हमारा अकीदा। कौन पालता है? काफिर का नज़रिया दुकान पालती है, तिजारत पालती है, मुलाजमत पालती है, ज़राअत पालती है। काफिर के बच्चों का नज़रिया माँ पालती है, बीवी का नज़रिया शौहर पालती है, पालता है जी। बच्चों और बीवी का नज़रिया बच्चों का बाप पालता है, ठीक है। ये किसका है? काफिर का। हमारे बच्चों को भी पूछे तो वज बोलते हैं बेटे तुम्हारे कौन पाल रहे हो, तो अब्बा बोलता हूँ, गया ईमान। खैर अभी बच्चा है, मुकल्लफ इशारा नहीं हुआ, उसको समझाओ रब्बा पालता है अब्बा नहीं पालता, वरना फिर हमारा ईमान डब्बा हो जाएगा। क्या हुआ? अब्बा पालता है कि रब्बा पालता है? रब के पालने का यकीन हो। अल्लाह ताला फरमा रहे सिफात मोमिन में अल्लाह ताला का यकीन ऐसा होता है कि वो अपने साथ पेश आने वाले अहवाल को अल्लाह की तरफ मंसूब करता है। वो ये कहता है कि खुशी हो के गम अल्लाह की जानिब से है, इज्जत हो के जिल्लत अल्लाह की जानिब से है, मेरे बदनी तकाजे हों के रूहानी तकाजे इसको पूरा करना रब की रुबूबियत और इंतज़ाम कुदरत है। और अल्लाह ताला अपनी जानिब से फरमाते हैं, ये एक ईमान वाले का नज़रिया और उसकी सिफत होती है। और काफी फिर की सिफत यह होती है कि असबाब पालते। हमारे शेख हज़रत शाह कमालुर रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि भाई इस दुनिया से, इस दुनिया में जहां से जो हो रहा है, इस दुनिया में जहां से जो हो रहा है इसको टूटी समझो टाकी नहीं, इसको टूटी समझो टाकी नहीं। टाकी तो रब की जात, यानी असल वो है, टाकी में ना हो कुछ ना मिलेगा। नफ़ा उसके हाथ में, नुकसान उसके हाथ में, मुसीबत उसके हाथ में, उसके दस्त कुदरत में जी। आफियत का देना उसके बाज़ुए कुदरत में, उसके दस्त कुदरत में, उसकी शान में, यह है रुबूबियत का यकीन। एक दो हमने वादा कर लिया, भूल गए, सब भूले होंगे ऐसा ज़रूरी नहीं है। मुफस्सिरीन ने हवाला देते हुए लिखा है बाज़े मुफस्सिरीन ने कि बाज़ लोग आलम बरज़ख़ को भी ऐसे ही याद रखे हुए हैं जैसे अभी का हाल हो। अंबिया याद रखते हैं, हम नहीं याद रखते। सहाबा को याद था, बाज़े सहाबा को, उन्होंने दावा किया कि हमें वो मंज़र याद है। इसी तरह औलिया किराम में हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाहि अलैह उनके अहवाल में लिखा है कि उन्होंने कहा मुझे उस अहद आलस का मंज़र ऐसे याद है कि मेरे दाएं कौन ठहरा था, मेरे बाएं कौन ठहरा था, मेरे आगे कौन था, मेरे पीछे कौन था, मुझे पता है। क्यों? अल्लाह का वादा था, अल्लाह से किया हुआ अहद था, और जिस वक्त अहद कर रहा था मैं होश में था, और उस होश की हालत से ये कह रहे हैं कि मैं दुनिया में आकर ईमान की हालत में हूँ और यकीन के साथ हूँ। अलस्तु बिरब्बिकुम, हमारा परवरदिगार अल्लाह, हमारा पालनहार अल्लाह है। और इसका हमने अल्लाह से ये वादा किया था कि अल्लाह हम इसी अकीदे पर रहेंगे, हम इसी फ़िक्र और नज़रिए पर रहेंगे। कालू बला, हमने कहा था क्यों नहीं, आप ही हमारे रब हैं,
हमने गवाही दी थी शहीद ना। अब दुनिया में आने के बाद क्या हो गया, दुनिया में आने के बाद ये हो गया, इन्ना कुन्ना अन हादा गाफिलीन, हम में से अक्सर लोग इस अकीदे और इस नज़रिए को भूल गए, इन्ना कुन्ना अन हादा गाफिलीन। हमारे सूफिया और हमारे बुज़ुर्ग मशायखीन इतनी एहतियात कराते थे, बिलखसूस हज़रत सूफ़ी साहब रहमतुल्लाहि अलैह के खुलफा में से एक अब्दुल क़य्यूम जावीद साहब नवरल्लाहु मरकदहु, बड़े खुलफा में शुमार होते हैं, उनके पास तो कोई मैं बोला तो पिट जाता था, और उनके पास कोई मेरा बोले तो पिट जाता था, मैं कौन रे तू। सब अल्लाह, इन्ना कुन्ना अन हादा गाफिलीन, मेरे से कुछ नहीं होता, मुझसे कुछ नहीं होता, कोई कहता मैं कर लूँगा वो तो तू कौन करने वाला, मेरा है वो तो तू कौन दावा करने वाला, सच्चा झूठा दो ही दावेदार है, एक सच्चा अल्लाह है जिसने बात दावा किया कि ये सब कुछ मेरा है, लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध व मा बैनहुमा व मा तहतस सरा, और तू बोल रहा है ये मेरा है। असल में हम इसको भूल गए, इसको याद दिलाने के लिए दुनिया की ये ज़िंदगी, रुबूबियत का यकीन पैदा कर, गैरुल्लाह की रुबूबियत का यकीन काफिर के कल्ब की सिफत, और अल्लाह की रुबूबियत का यकीन मोमिन के कल्ब की सिफत, वो निकालना है ये पैदा करना। दुनिया की इस दुनिया की इस ज़िंदगी में लोग इस कदर इस हाल को भूल गए हैं कि ज़रूरियात के पूरा करने वाले को फरामोश कर दिया कि ख्वाहिशात के नफ्स, ख्वाहिशात नफ्स के पैरो बन गए। उसमें एक किस्सा सुनाया गया है, फंसलक मिन्हा फअतबअहु शैतान फकान मिनल गावीन, इस आयत के टुकड़े की तफसीर में मुफस्सिरीन ने एक किस्सा लिखा है। एक बहुत बड़ा आबिद आदमी था, बहुत जाहिद आदमी था, तारीख़ दुनिया राहिब आदमी था उस ज़माने के एतबार से, यहाँ तक कि वो मुस्तजाबुद्दावत, वो मुस्तजाबुद्दावत था। बाज़ मुफस्सिरीन ने नाम भी लिखा है, बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा कि अल्लाह ताला ने कुरान में नाम नहीं बयान किया लिहाजा नाम नहीं बयान करना चाहिए, जैसा है वैसे ही बयान करना चाहिए। लेकिन तहकीक से पता चलता है कि उस ज़माने का शख्स वही था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में कौन थे आबिद जाहिद किस्म के लोग, उस इलाके में कौन थे, इलाकाई एतबार से जो तहकीक करने वाले मुहक्किकीन होते हैं उन्होंने नाम लिख दिया अपनी तहकीक के बाद, लेकिन ये नाम वही है ज़रूरी नहीं। मुतलक हमें वाकई से सबक लेना है, समझने में आसानी होने के लिए जो मुहक्किकीन ने अपनी तहकीक के बाद नाम लिखा, एक आबिद और जाहिद शख्स था, उसका नाम था बलआम, बलआम बिन बाऊर, बलआम बिन बाऊर। इतना मुस्तजाबुद्दावत था कि अगर वो किसी के हक में हाथ उठा के दुआ कर देता तो अल्लाह ताला कबूल कर लेते थे। अब मुझे ये बोलो, ये अच्छी चीज़ है कि बुरी चीज़ है? हाँ अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है, किसी को अल्लाह नसीब कर दे तो ऐसी नेमत नहीं मिलती। लेकिन महरूम हो जाता है आदमी एक छोटी सी ललसा की वजह से। हुआ क्या, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने उस कौम पर फौज कशी करने, लश्कर कशी करने का हुक्म दिया, हमला करने का हुक्म दिया, तो अपनी कौम को लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चले गए उस इलाके में, जिस इलाके में बलआम बिन बाऊर भी मौजूद था। उस मुल्क का जो बादशाह था उसने ये देखा कि मूसा का हम मुकाबला नहीं कर सकते, उसने क्या किया, बलआम को बुलाया, बुला के कहने लगा कि देख एक काम कर, हाथ उठा के दुआ कर दे कि मूसा ख़त्म हो जाए और उसका लश्कर भाग जाए। तो पहले तो उसने इनकार किया, तुम अपनी मेहनत से लड़ लो, मुझे इस मामले में मत घसीटो, मैं दुनियादार आदमी नहीं हूँ, मुझे दुनिया में क्यों घसीटते हो। तो हुआ ये कि उसने रिश्वत दी, आप चले गए वहाँ तक तो अल्लाह करे कि पहुँच जाए वहाँ। हुआ ये कि उसने रिश्वत दी, रिश्वत एक्सेप्ट करना, माफ़ करें मुझे तलख नवाई है, रिश्वत एक्सेप्ट करना किसकी सिफत है, मोमिन की सिफत तो नहीं हो सकती।
الراشي والمرتشي في النار, نبی علیہ السلام نے تو خبر دے دی کہ رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں کے دونوں سیدھے جہنم میں جانے والے, نبی نے تو خبر دے دی نا. اب اس نے رشوت دی بادشاہ نے تو منہ میں پانی آ گیا, اللہ تعالیٰ نے اس کا منظر کھینچا ہے. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ, وہ تو کتے کی طرح ہو گیا. کتا کیا کرتا ہے؟ کتا اس کی طرف جو چیز پھینکی جاتی ہے اس کو چاٹنے لگ جاتا ہے, زبان ہلانے لگ جاتا ہے, چاہے وہ چیز اس کے لیے مفید ہو چاہے وہ چیز اس کے لیے مضر ہو, اس کو اس سے مطلب نہیں ہوتا. اب یہ دنیا کی رشوت اس کے لیے مفید تھی یا نہیں تھی یہ تو اس کو پتہ بھی نہیں ہے. کسی کو آدمی کو ہاتھ میں مال مل جاتا ہے لیکن اس سے وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتا, مر جاتا ہے, تو مفید کہاں ہوا اس کے لیے؟ فائدہ ہوا کچھ اس رشوت لینے سے؟ جس طرح کتے کی صفت ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن مجید میں باضابطہ نام کے ساتھ اس کی مثال دی ہے. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبُ, یہ تو کتے کی طرح ہے, کلب کہتے ہیں کتے کو. اِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكُهُ يَلْهَثْ, اس کے سامنے کچھ ڈال دو تو بھی زبان ہلاتا ہے چاہے اس میں فائدہ ہو نہ ہو, اور اگر آپ اس کو نہ ڈالو تو بھی زبان ہلا لیتے آپ کے پیچھے بھاگتے رہتا ہے. تو بعض لوگ طلب دنیا اس قدر اپنے اندرون میں رکھتے ہیں کہ کوئی ان کی طرف پھینک دیتا ہے تو اسی کے سامنے رال ٹپکاتے پھرتے رہیں, اور اگر کوئی نہیں بھی پھینکتا تو اس امید میں کہ غیر اللہ ہماری ربوبیت کرے گا اس کے سامنے زبان لٹکا لیتے پھرتے رہتے, یعنی غیر پر نظر کا ہونا. یہ یہی ہوا نا یہ پورے قصے میں, بلعام بن باعور کے قصے میں یہی تو ہوا تھا, زبان لٹکائے پھر رہا ہے, رشوت مل گئی تو اس کے پیچھے پڑ گیا. اب عجیب بات یہ کہ تھا تو مستجاب الدعوات, اس کی دعا اب تک تو اس نے رشوت لی ضرور ہے لیکن کھایا نہیں تھا. یاد رکھو جب آدمی رشوت کھا لیتا ہے اب اس کے بعد اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی, ٹھیک ہے؟ اب تک اس نے کھایا نہیں, لیا ضرور ہے, کھایا نہیں, ابھی تک یہ پاک ہے. اب اس نے ہاتھ اٹھایا, رشوت لیا ہے تو کچھ تو حلال کرنا پڑے گا, ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا چاہتا ہے کہ اللہ موسیٰ کو ہلاک کر دے, بات نکل گئی اللہ موسیٰ کے دشمن کو ہلاک کر دے. یہ ہے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, میں تمہارے اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہوں, تم چاہ کر بھی وہ نہیں کر سکتے جو منشاء ربانی نہیں. اب یہ حضرت موسیٰ کے خلاف بد دعا کرنا چاہتا تھا, اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے حق میں دعا نکلوا دی, یوں کہنے لگا کہ اللہ موسیٰ کے دشمن کو ہلاک کر دے, آئی لے اب کیا کروں, سر پیٹ لے بیٹھ گیا, رشوت بھی لیا میں اور دعا بھی کرا تو موسیٰ کے حق میں کر دیا, اب کروں تو کیا کروں. اب جب دشمن زیر نہیں ہو رہا تو بادشاہ نے بلایا, بیٹا میری اتنی بڑی رشوت لیا لیکن اس کے باوجود میرا کام نہیں ہو رہا, چھوڑ دے. لگا رشوت دیے سوالے, دیے سوالے چھوڑتے بھی نہیں, یہاں دنیا میں بھی ذلت ہے آخرت میں بھی ذلت, اس لیے بچو اس سے. اب دیکھو رشوت لے لی تھی نا تو تدبیر تو دینا تھا اس کو, کچھ تو کرو, بہرحال دشمن کے سامنے ہمیں زیر ہونے اور مغلوب ہونے سے بچاؤ. تو اس نے ایک کام کیا, جو ہونا تھا ہو گیا, جو الفاظ نکلنا تھا نکل گئے, ایکسپٹ ہو گئے. اب کوئی تدبیر تم کو بچانے کی میں بتاؤں تو بس اس تدبیر پر عمل کرو تو بچو گے ورنہ نہیں بچو گے. اللہ ایسے فتنوں سے ہمیں محفوظ رکھے. بلعام نے بادشاہ کو مشورہ دیا کہ تم اپنی عورتوں کو بنی اسرائیل کے خیموں میں بھیج دو, تم اپنی عورتوں کو بنی اسرائیل کے خیموں میں بھیج دو. نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ لوگ خواہش نفس کی ایک مرتبہ پیروی کر لیں گے, پھر اللہ تعالیٰ ان کا زور توڑ دے گا, اب تم ان پر غالب آ جاؤ گے. یہ ایک ہی راستہ ہے اور کوئی راستہ نہیں. چنانچہ اس بادشاہ نے وہی کیا, اپنے ملک کی عورتوں کو بنی اسرائیل کے خیموں میں بھیج دیا, ادھر ان کے منہ میں پانی آیا اس حسن و جمال کو دیکھ کر, اور اپنے نبی کا راستہ چھوڑ کر اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہو گئے. بے اعتبار نتیجہ اللہ نے ذلت مقدر کر دی اور طاعون کی وبا نے ان سب کو گھیر لیا. کیوں ہوا؟ یہ اس لیے ہوا کہ خواہش نفس پر چلا. اسی لیے کافر کی صفت یہ ہوتی ہے کہ
ख्वाहिशात की पैरवी करने लगता है, यहाँ तक कि शैतान उन्हें उचक लेता है गाबीन, और फिर वो ख्वाहिशात की पैरवी करते करते इतना गिर जाता है जैसे कुत्ता के हर माल पर राल टपकाता है। अब वो माल इस सूरत में हो कि इस सूरत में हो, अल-आक़िल तकफ़ीह इशारा, औरतें भी हैं बल्कि मैं खाली इशारे से बोल दिया, इंसानी सूरत की शक्ल में हो माल, उसको भी माली बोलते हैं ना नौजवान, या कैश की शक्ल में हो इसको भी माली बोलते हैं। ये माल पे राल डालो या वो माल पे राल डालो, ये दोनों के दोनों हवा हैं, और जो हवा की पैरवी करने वाला है वो अपने ज़माने का मुस्तजाबु दावात आबिदो जाहिद क्यों ना हो, वो ज़मीन में जलील कर दिया जाएगा। और ये सिफत काफिरों की है, मोमिनों की नहीं होती। और हद दर्जे गिर जाना उससे बड़ी सिफत काफिरों की होती है कि अपनी औरतों को तक वो तुम्हारे ईमान के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमारा नौजवान कॉलेजों में ठहर कर उन्हीं बच्चियों को छेड़ रहा है, और वो लोग भी भाग के शादियां कर ले रहे हैं, बाद में इसको बोल रहे हैं हमारी मंदिर को चल वहाँ पर दंडोत कर ले, कुछ नहीं होगा तेरा घर बना दिया जाए। हमारी बच्चियाँ नौजवान आ रहे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि तुम्हारी शादी फ्री, तुम्हारा खाना फ्री, तुम्हारा घर फ्री, तुम्हारे कपड़े फ्री, बस हमारे साथ आ जाओ शादी कर लो हमारे साथ, तुम्हें हम खुश रखेंगे। बस एक झूठे वादे पर हमारी बच्चियां दामन ईमान को छोड़ रही और अहले कुफ्र के घरानों को संवार रही। ये हो रहा कि नहीं हो रहा, ये क्यों हो गया? ये इसलिए हो गया जबान पर राल आ गई, ख्वाहिशात के पैरवी आ गई, शैतान ने उन्हें दूर ले जाकर पटक दिया, सिफत में कुत्तापना आ गया, यानी हर चीज़ पर, चाहे वो हुस्न जमाल हो और वो दुनिया का मालो मनाल हो, उस पर राल टपकाने की कुत्ते की तरह आदत हो गई। अल्लाह ताला ने ये मिसालें इसलिए बयान की हैं ताकि तुम फिक्र करो थोड़ी आखिरत की, लअल्लहुम यतफक्करून। और अगर कोई नहीं मानता, इनकार कर देता है, क्या है कि भाई, तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि वो अपनी जान पर जुल्म करने वाला है कि हमारी इस बाखबर करने वाली बात पर भी कोई फिक्र आखिरत पैदा नहीं कर लेता, वो अपने आप पर जुल्म कर रहा है। अब अगर जिसको अल्लाह हिदायत दे वही हिदायत पा सकता है, और अगर अल्लाह किसी को हिदायत से महरूम कर दे तो उसे कौन हिदायत दे सकता है? हाँ, तुम्हें हिदायत मिलेगी, कब मिलेगी? नंबर एक, नबी की दावत पर लब्बैक कहना, नंबर दो, अल्लाह की दावत पर लब्बैक कहना, तब फिर तुम अल्लाह की हिफाजत में हो, अल्लाह के कवच में हो, अल्लाह के निगरानी में हो, अल्लाह की निगहबानी में हो, अब तुम्हें मासीयत नहीं सताई। लेकिन तुमने दावत रसूल को छोड़ दिया और दावत इलाही को छोड़ दिया और काफिरों की इताअत और पैरवी करने लग गए, नंबर एक, तुम्हारा रौब ख़त्म कर दिया जाएगा। हालांकि अल्लाह तो चाहता था तुम्हारे रौब को अहले कुफ्र पर डाल दे, मगर तुम्हारे इन सिफात की वजह से अल्लाह ताला ने तुम्हारे रौब व दबदबे को ख़त्म कर दिया। यह क़िसस व अंबिया, क़िसस व अंबा, यानी अल्लाह ताला ने जो ख़बरें बयान की हैं, इसका इनकार न करो, यकीन करो, आखिरत यकीनी चीज़ है। और अल्लाह के नबियों के मौजज़ात का इनकार न करो, ये मौजज़ात दरअसल हमारी रहबरी और रहनुमाई के लिए, हमें दुरुस्त रास्ते पर चलाने के लिए होते हैं। अगर तुमने अल्लाह के नबी के मौजज़ात का इनकार किया तो तुम्हारा बस ये हो जाएगा कि तुम अहद शिकनी करने वाले हो जाओगे, और जब तुम अहद शिकनी करने वाले हो जाओगे तो तुम्हारी ज़िंदगी फिस्क व फजूर से आरास्ता हो जाए, तुम्हारी ज़िंदगी फिस्क व फजूर में पड़ जाएगी। और अगर तुमने इस बात को याद रखा कि दुनिया की ये छोटी सी ज़िंदगी है, अगर मैं अपनी इस ज़िंदगी को बंदगी बना लूँ और इसमें मेरी ज़रूरतों के पूरा करने वाला जो है उसकी ज़ात आली पर यकीन रखूँ, वो मेरा रब है, वो आपका रब है, वो कायनात का रब है, वो ज़मीन व आसमान का रब है, और मैं उस रब पर ईमान लाया हूँ, अब ये दुनिया की जो ज़िंदगी है उसके भी इंतज़ाम करना मेरे ज़िम्मे नहीं है, उसी के ज़िम्मे है, जो मेरे लिए अल्लाह ने मुकद्दर कर दिया है वो मुझे मिलकर रहेगा, मैं अपने इस अल्लाह से किए हुए अहद को पूरा करूँ और तकाज़ाए ईमानी की तकमील करूँ, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह के मुक्तज़ायात को पूरा करना और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के तकाज़ों को पूरा करना। ला इलाहा इल्लल्लाह के तकाज़े क्या हैं? जो अल्लाह और उसके रसूल ने करने को कहा कर लेना, ये तकाज़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह का, और जिससे रुकने को कहा है उससे रुक जाना, ये तकाज़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह का। और क्या तकाज़ा है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का? जो अल्लाह ने करने को कहा वो मुस्तफ़ा के तरीक़े पर कर लेना, ये तकाज़ा है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का। और जिनसे रुकने को कहा है मुस्तफ़ा की तरह रुक जाना, ये तकाज़ा है मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ अहद का।
उसी अल्लाह की तरफ हम सबको पलट के जाना है, आखिरत की फ़िक्र को यकीनी बनाना है। हम चाहे आबिद व जाहिद हों और मुस्तजाब दावत हो जाएं, लेकिन हवाए नफ्स की तरफ चलेंगे तो दुनिया में भी जलील होंगे, रुस्वा होंगे और कुत्तापना हमारे अंदरून में आ जाएगा और फिस्क व फुजूर, बिलआखिर हम फिस्क व फुजूर में मुब्तला होने वालों में शुमार कर लिए जाएंगे। और ऐसे ही जिन्हों इनसे अल्लाह ताला ने जहन्नम को भरने का वादा फरमाया, वलकद ज़नअना लिजहन्नम कथीरन मिनल जिन्न वल इंस, इसलिए कि लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा, इन्हें दिल दिया था अल्लाह ने लेकिन उस अल्लाह को नहीं समझे, इन्हें अल्लाह ने आँखें दी थीं इन हालात को पढ़ने नहीं पढ़ा, इन्हें अल्लाह ने कान दिए थे नहीं सुना। बेतबारे नतीजा अब इनके खुलूब की कैफियत ये हो जाती है, उलाइका कल अनआम बल हुम अज़ल, बल्कि ये जानवर बन जाते हैं, उससे भी बढ़कर जानवरों से भी बदतर हरकतें करने लग जाते हैं। ये नीचपना है, ये नीचपना है, शहवत के लिए इधर उधर मुँह मारना जानवरपन है ना भाई। ये सिफत आ गई कि नहीं आ गई? क्यों आ गई? आखिरत के यकीन की कमी की वजह से। भाई आखिरत के यकीन को बढ़ाओ, अल्लाह को जवाब देने की फ़िक्र अपने अंदरून में पैदा करो तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारे लिए ये आसान हो जाएगा कि अल्लाह ताला के हुजूर में अफ़ो दरगुज़र तलब करें तो वो हमारी बख्शिश फरमाएँ। लेकिन अगर हम हवाए नफ्स पर चलें ताअत रब्बानी के मुकाबले में, तो फिर हमारी सिफात में काफिरों के ख़ल्ब की जितनी सिफात हैं, अगरचे के कामिल उस दर्जे की ना हो, लेकिन कुछ कुछ हिस्सा हमारे अंदरून में भी पाया जाता है, उस तरफ मैंने तवज्जो दिलाई है, उससे निकलने की फ़िक्र करें।